नमस्कार दोस्तों, आज आप देख रहे हैं एक बहुत ही रेयर जंगल का जीव। इसका नाम पेंगोलिन है। ये रात में ज़्यादा एक्टिव होता है और जंगल में अकेला रहना पसंद करता है। देखिए कैसे ये अपना खाना ढूंढने निकल पड़ा है। आगे जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिए और हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।